आप सभी को नमस्ते। आज मैं शिवम गर्ग आप लोगों से पतंजलि स्पेशल च्यवनप्राश के बारे में बात करना चाह रहा था। कुछ इसके गुण हैं, बहुत अच्छे गुण हैं जो मैं आपको बताऊंगा। कई चीज़ें इसके बारे में बताऊंगा आज मैं आपको। ये पतंजलि का स्पेशल च्यवनप्राश है जो सर्दियों के लिए बहुत लाभदायक है। इससे जो है इम्यूनिटी बूस्टर है, बहुत बढ़िया इम्यूनिटी बूस्टर है। इसको अगर हम लोग कंज्यूम करते हैं रोज़ तो आपको सर्दी जुखाम वायरल इन्फेक्शन हो जाते हैं, उन सब से आपको बचा के रखता है। आपकी एनर्जी स्टेमिना को बूस्ट करता है। थकान जो वीकनेस लगती है ना, वीकनेस कमज़ोरी सी फील होती है, उनको दूर करता है। मेमोरी कंसंट्रेशन को और अच्छा करता है, बहुत बढ़ाता है, मेमोरी स्ट्रॉन्ग करता है। अब इसको कौन नहीं ले सकता अगर हम लोग बात करेंगे तो एक तो डायबिटिक पेशेंट डॉक्टर से कंसल्ट करके ही ले सकते हैं। दूसरा फ़ीवर वाले, जिनको फ़ीवर आ रहा है वो डॉक्टर से कंसल्ट करके लें। अब हम आपके बताएंगे इसकी और चीज़ों के बारे में, तो उसको थोड़ा सा मोड़ लेते हैं। देखिए इसमें लिखा है इंडिकेशन यूज़फुल इन बाल रसायन कास श्वास। जैसा कि मैंने आपको बताया, सर्दी जुखाम श्वास इन सब में बहुत अच्छा काम करता है। और ऐसा कहा भी जाता है इसको लेते रहने से सर्दी जुखाम नहीं होता है। इसकी डोज जो बताई गई है वो 1 to 2 टीस्पून ले सकते हैं हम लोग, हल्के गुनगुने दूध के साथ, सुबह शाम दोनों टाइम। और कॉशन में देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया था, नॉट टू बी कंज्यूम्ड बाय डायबिटिक पेशेंट। डायबिटिक पेशेंट इसको नहीं ले सकते हैं। और इस जो अभी ये आ रहा है इसकी MRP देखिए 337 हो गई है। सरकार ने GST कम करी है तो उसका फ़ायदा इसमें हुआ है। ये पहले महंगा था, अब 337 का हो गया 1 kg। तो मैं आपको यही एडवाइस करूँगा कि आप लोग इसको ज़रूर कंज्यूम करें सर्दियों भर। और डायबिटिक लोगों के लिए डायबिटिक भी आता है, जो डायबिटिक लोग कंज्यूम कर सकते हैं, वो एक अलग है इनका, तो वो भी ले सकते हैं। और ये आपका पतंजलि चिकित्सालय हाथी मंदिर करमेल रोड उरई पे अवेलेबल है, तो आप बाय कर सकते हैं। थैंक यू, नमस्ते, बाय बाय।